बर्ड्स ऑफ प्रे मूवी में मैं हूं भी या नहीं, जानने के लिए ये वीडियो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए, नहीं किया तो Hey guys, this is Shujax and today the topic of my buck is क्या जोकर बर्ड्स ऑफ प्रे में होगा। बर्ड्स ऑफ प्रे का छोटा सारा टीजर अभी कुछ दिनों पहले रिलीज हुआ है। हमने उसमें हार्ले क्विन को देखा है और डिफरेंट और नए कैरेक्टर्स को देखा है, लेकिन जहां हार्ले क्विन होगी वहां जोकर भी तो बनता है। तो क्या जोकर इस मूवी में होगा या नहीं। बर्ड्स ऑफ प्रे की कास्ट में तो जोकर का या किसी भी और कैरेक्टर का, जैरेड लेटो या ऑथर का कहीं जिक्र नहीं है। हो सकता है कि ये छुपाया गया हो प्लॉट को स्पॉइल करने की ना करने की वजह से। बर्ड्स ऑफ प्रे असल में हार्ले क्विन की टीम का नाम है, जिसमें हार्ले क्विन जिसको तो हम जानते हैं, हंट्रेस, ब्लैक कैनरी और रेने मोंटाया ये शामिल है। बर्ड्स ऑफ प्रे की पहली कैरेक्टर हार्ले क्विन है जिसका तुम्हें पता है, और दूसरी है हंट्रेस जिसको हेलिना रोजा और बैड गर्ल के नाम से भी जाना जाता है। और फिर आती है ब्लैक कैनरी जो कि सुबह सिंगिंग करती है और रात को अपनी आवाज से लोगों का शिकार करती है। फिर आती है रेने मोंटाया जो कि एक गॉथम सिटी ऑफ पुलिस डिपार्टमेंट में डिटेक्टिव रह चुकी है और उस किसी रीजंस की वजह से उसने रिजाइन ले लिया था और बर्ड्स ऑफ प्रे ज्वाइन कर लिया। बर्ड्स ऑफ प्रे पहले हार्ले क्विन की सोलो मूवी आनी थी, लेकिन उसको कन्वर्ट करके बर्ड्स ऑफ प्रे में कर दिया गया और ये बर्ड्स ऑफ प्रे सुसाइड स्क्वाड 2 के बाद आनी है, मतलब पूरे ही अगले साल। यहाँ पे ये चीज भी पॉसिबल है कि सुसाइड स्क्वाड 2 में हार्ले क्विन और जोकर का ब्रेकअप हो जाए। उनके ब्रेकअप की सबसे बड़ी रीजन है खुद जोकर, जो कि हमेशा हार्ले क्विन को टॉर्चर करता रहता है। कॉमिक्स में तो एक दफा जोकर ने हार्ले क्विन को शूट भी किया हुआ है और जोकर ने हाइनास के पास भी हार्ले क्विन को फेंका हुआ है। एक दफा तो जोकर ने कॉमिक्स में हार्ले क्विन को रॉकेट में धोखे से बिठाकर स्पेस में भेज दिया था, लेकिन फिर भी हार्ले क्विन उसके साथ रही है। लेकिन एंड में आके जब जोकर हार्ले क्विन के पेरेंट्स को मार देता है, फिर वो थक जाती है, फिर वो उसके साथ ब्रेकअप कर लेती है। फिर वो चाहती है कि मेरा भी कोई गैंग हो, मेरा भी कोई ग्रुप हो। फिर वो बर्ड्स ऑफ प्रे बनाती है। बर्ड्स ऑफ प्रे में विलन है ब्लैक मास्क और ये जो बर्ड्स ऑफ प्रे हैं ये एंटी विलन्स होते हैं। वो एक लड़की होती है कैसेंड्रा केन जिसको शायद ब्लैक मास्क किडनैप कर लेता है या वह शायद वो खुद उनको ज्वाइन कर लेती है। तो बर्ड्स ऑफ प्रे पूरी टीम कैसेंड्रा केन को बचाने के लिए जाती है। जैसे कि सुसाइड स्क्वाड 2 में जोकर का और हार्ले क्विन का ब्रेकअप हो चुका होगा, तो हो सकता है कि ब्लैक मास्क को पहुंचते पहुंचते बर्ड्स ऑफ प्रे का सामना जोकर के साथ हो। तो यहाँ भी चीज पॉसिबल हो सकती है, जहां हार्ले क्विन है वहां जोकर भी होगा, लेकिन कुछ चीजें मुझे लग रही हैं कि जोकर शायद ना हो। और बर्ड्स ऑफ प्रे में जोकर ना होने की सबसे बड़ी रीजन ये है जोकर की अलहदा सोलो मूवी आ रही है। हार्ले क्विन और जोकर दोनों की भी अलहदा मूवी आ रही है। क्या पता जोकर और हार्ले क्विन की जो मूवी हो एक्चुअल में वो सुसाइड स्क्वाड 2 हो। जोकर जो कि प्रिंस ऑफ क्राइम कहलाया जाता है और ब्लैक मास्क जो कि लॉर्ड ऑफ क्राइम है, दोनों का आपस में कोई रिलेशनशिप नहीं है। इस छोटे से ट्रेलर से इतना कोई खास पता नहीं लग रहा कि वाकई इसमें जोकर होगा या नहीं होगा। फैंस आर प्रीटी मच कंफ्यूज्ड राइट नाउ। जितनी जोकर की हाइप क्रिएट की गई थी सुसाइड स्क्वाड 1 में, उतना हमें एक्सपेक्टेड चीज नहीं मिली। वी एक्सपेक्ट के जैरेड लेटो की मूवी आए एज बीइंग जोकर। पर्सनली मुझे वो बड़ा अच्छा लगता है। यहाँ पे हम फैंस बहुत कंफ्यूज हैं कि वाकई जोकर यहाँ पे शो होगा भी या नहीं होगा। वी डोंट नो। यहाँ पे कंफ्यूजन है कि शायद जोकर शो हो या ना हो। ज्यादातर चांसेस हैं कि ना शो हो, क्योंकि जोकर की सोलो मूवी भी आ रही है और हार्ले क्विन के साथ भी उसकी मूवी आ रही है। तो हो सकता है कि हमें बर्ड्स ऑफ प्रे में जोकर ना दिखाई दे। यहाँ पर मैं ये चीज आप पे छोड़ता हूँ। मुझे कमेंट्स में बताइए कि क्या आपको लगता है कि जोकर वाकई शो होगा बर्ड्स ऑफ प्रे में या नहीं। और हाँ, मुझे ये भी बताइए कि आपको ये सस्ता लो बजट जोकर कैसा लगा।
मुझे तो बड़ा मजा आया इसको एक्ट करने में, खुद मेकअप करने में। इट वाज सो मच फन फॉर मी। और साइफे जैक्स को इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, गूगल प्लस हर सोशल मीडिया पे फॉलो करना मत भूलिए। ब्लूपर्स, बिहाइंड ऑफ द सीन्स ऑफ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए। ब्लूपर्स, बिहाइंड द सीन्स एक ही चीज थी। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में फेंक दी है, जस्ट गो एंड चेक इट आउट। एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक दिस वीडियो इफ यू लाइक दैट सस्ता वाला जोकर। कर दो। As always, thanks for watching. चलती रहने दो। वीडियो में आ रहा हूँ अभी? नहीं, थोड़ा सा है। अरे अब नहीं, हेड नहीं आ रही। ऐसा चलो। अब आ रहा हूँ? नहीं, बस ठीक। वो शीशे पे आ रही। किस तरह गायब हूँ? हाँ अब सही है। सही है पक्का। हाँ।